अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? तो अभी तक जो वायरल इसकी जो है वो किन्नू की मौसमी क्या कहते हैं उसको, जो भी कह लें, इसकी जो रेसिपी चल रही थी, मतलब वायरल जा रही थी। तो मैंने कहा चलो अब इतनी वायरल हो गई है तो चलो मैं भी ट्राई कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे भी इसको ट्राई करने का टाइम मिल गया है। सबने तो इसको ट्राई कर ही लिया, तो मैंने कहा मैं क्यों पीछे रहूँ भाई। ठीक है, बाकी आप लोग पास रखी हुई चीज़ों को इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि जहाँ बच्चे होते हैं वहाँ ऐसी चीज़ ऐसे सिरप जो है वो बिल्कुल मिलते हैं। और यहाँ पे जो है वो मेरी बहन बना रही थी, और जो है मैं वीडियो शूट कर रही थी, मैं नहीं बना रही। ठीक है। अच्छा, वीडियो बनाने के लिए मैंने अम्मी का जो है वो एक प्यारा सा बाउल निकाला, लेकिन मेरी अम्मी मुझे गालियाँ दे रही थी कि इसको तोड़ मत देना। और बाकी यहाँ पे हमारे लीमू जो है वो बिल्कुल सड़े हुए निकल रहे थे। जितनी सड़ी हुई हमारी रिश्तेदारों की सोच होती है, उससे भी ज़्यादा सड़े हुए ये जो है वो लीमू थे। इसमें से रस निकल ही नहीं रहा था। फिर जो है मैंने इसको निचोड़ के इसमें जो है वो रस निकाल लिया था। फिर आ गई थी उसको उछालने की बारी। ठीक है, इसकी शामत आ गई थी और मेरी बहन ने इसकी खूब शामत लगाई। और ये मसाला हमने सीक्रेट मसाला ऐड किया था इसमें। हमने कहा थोड़ा इसका भी टेस्ट जो है वो हम इसमें ऐड करते हैं। फिर इसके बाद क्या लगता है, वैसे इसमें दड़ा मिर्च और काली मिर्च और चाट मसाला ये सब डलता है थोड़ा नमक। लेकिन ये वाकई इतने मज़े की लगी थी, सब ने ही बहुत जो है वो शौक से खाई थी। मैंने कहा चलो हम जो है वो नए रूम में बैठकर इसको खाते हैं, थोड़े शिश्के मारते हैं। बाकी वीडियो अच्छे लगे लाइक करें, प्यारा सा कमेंट करें, फॉलो करें। ठीक है, मिलते हैं हम आपसे अगली वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज़।